खांसी सामान्यतः जुकाम और फ्लू का साइड इफेक्ट होती है, लेकिन यह एलर्जी, अस्थमा, एसिड रिफ्लक्स, शुष्क हवा और कुछ दवाओं के कारण भी हो सकती है। खांसी अत्यधिक पीड़ादायक और परेशान करने वाली भी हो सकती है, इसलिए आपको जल्द से जल्द खांसी से छुटकारा पा लेना चाहिए। बदलते मौसम में खांसी, जुकाम, बुखार जैसी बीमारियां होना बहुत ही आम बात है। जब खांसी, जुकाम और बुखार जैसी बीमारियां होती है तो इसके साथ एक बीमारी और हो जाती है, जो छाती और गले में बलगम जमने की बीमारी होती है। गले में बलगम जमने से हमें सांस लेने में काफ़ी तकलीफ महसूस होती है तथा यह अन्य कई और बीमारियों को भी उत्पन्न कर देती है। इसलिए इससे छुटकारा पा लेना जल्द से जल्द ज़रूरी होता है। हम कई दवाओं का उपयोग भी करते हैं, लेकिन वो असरकारक नहीं होती है। इसलिए आज हम इस वीडियो में आपको ऐसी दवाओं के बारे में बताएंगे, ऐसी नुस्खों के बारे में बताएंगे जिससे कि आप गले में जमे हुए बलगम को आसानी से बाहर कर सकते हैं और आपको गले में जमे हुए बलगम से छुटकारा भी एक ही दिन में मिल जाएगा। सबसे पहले आप 5 से 6 काली मिर्च को लेकर उन्हें बारीक पीस लें। फिर 1 गिलास पानी लेकर उस पानी में यह काली मिर्च का मिश्रण डाल दें और इसे अच्छी तरह गर्म कर लें। जब यह पानी गुनगुना ठंडा हो जाए तो इसका सेवन करें। इससे छाती और गले में जमे बलगम की समस्या एक ही दिन में दूर हो जाएगी। प्राचीन काल से ही काली मिर्च का उपयोग खांसी, जुकाम, नाक बंद, ठंडी लगने जैसी बीमारियों को सफलतापूर्वक ठीक करने में किया जाता है। इसके लिए आप अदरक, काली मिर्च, तुलसी, शहद का काढ़ा भी पी सकते हैं। काली मिर्च में विटामिन ए, विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट, फ्लेवोनोइड्स पाए जाते हैं। काली मिर्च का एंटीबैक्टीरियल गुण सांस संबंधी रोगों को भी दूर करता है। काली मिर्च में डायूरेटिक, डायओफोरेटिक गुण पाए जाते हैं। इन गुणों की वजह से काली मिर्च शरीर के विषैले टॉक्सिन तत्व, अनावश्यक यूरिक एसिड, बढ़ा हुआ नमक की मात्रा शरीर से बाहर करता है। अगर आप काली मिर्च को पीसकर पाउडर बनाकर रखना चाहते हैं तो उसे एयर टाइट कंटेनर में रखें, एयर टाइट बॉक्स में रखें, तभी काली मिर्च सेफ और सुरक्षित रहेगी और काली मिर्च का स्वाद और महक बरकरार रहेगा। काली मिर्च का चूर्ण बनाने से अच्छा है, जब भी आवश्यकता हो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। काली मिर्च में पाइपराइन नामक तत्व पाया जाता है जो कि टेंशन, डिप्रेशन को दूर करता है। यह नर्वस सिस्टम को भी एक्टिव रखता है, जिससे कि आप स्वस्थ रहते हैं। आपको बता दें कि काली मिर्च के सेवन से खांसी जल्दी ठीक होता है, बलगम जल्दी निकलता है। ये एक अचूक उपाय है और काली मिर्च किसी के भी शरीर में जल्दी असर करता है और इसका फ़ायदा जल्द से जल्द उस व्यक्ति को मिलता है जो इसका उपयोग करता है। आप भी इस नुस्खे का उपयोग करें और हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं कि आपको ये नुस्खा कैसा लगा। हमारे चैनल पर हर रोज़ आयुर्वेदिक नुस्खे की जानकारी दी जाती है। अगर आप अपने स्वास्थ्य से संबंधित नुस्खों की जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। पास में जो बेल आइकॉन है उसे ज़रूर दबाएं और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।